বাংলার একমাত্র মিডিয়া যারা G20 সামিটের একেবারে সভাস্থলে এসে পৌঁছেছে। শুধুমাত্র G20 সামিটের যারা রাষ্ট্রনেতারা রয়েছেন তাদেরকে আপনাদের সামনে নিয়ে আসা নয়, G20 সামিটটাকে মানুষের বাড়ি বাড়িতে পৌঁছানো, গ্রাম বাংলায় পৌঁছে দেওয়ার যে গুরু দায়িত্ব, সেই দায়িত্ব সংবাদ মাধ্যম হিসেবে, দায়িত্বশীল সংবাদ মাধ্যম হিসেবে, জাতীয়তাবাদী সংবাদ মাধ্যম হিসেবে আমরা নিয়েছি। 130 কোটি মানুষের যে উচ্ছ্বাস, সেই উচ্ছ্বাস, আবেগ এবং অহংকার G20 পরে ভারত যে বিশ্ব সভায় বিশ্ব গুরুতে পরিণত হয়েছে, সেই অঙ্গীকারের যে সবচেয়ে বড় কভারেজ, সেই কভারেজ আমরা করেছিলাম। এবং G20 সামিট শুরু হওয়ার ঠিক আগের বিকেলবেলা চা খেতে খেতে, এবার দার্জিলিং চা অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ একটি অংশ ছিল, উপাদান ছিল এই G20 সামিটের, সেই দার্জিলিং চা খেতে খেতে হর্ষবর্ধন শৃঙ্গলা, যিনি মাস্টার মাইন্ড এই G20 সামিটের, হর্ষবর্ধন শৃঙ্গলার সঙ্গে আমরা প্রথম ভাগ জানতে চাই বাংলার, সেই জানতে চায় বাংলার যে প্রথম ভাগ, সেই প্রথম ভাগটা সাক্ষাৎকারটা নিয়েছি, দেখুন। রিপাবলিক বাংলা একমাত্র বাংলা চ্যানেল যারা এই ঐতিহাসিক G20 সামিট, সেই সামিট যে কাল শুরু হচ্ছে, সেই সামিটে পৌঁছে গেছে, এবং যে শেষ মুহূর্তের প্রস্তুতি, সেই শেষ মুহূর্তের প্রস্তুতি শেষ। G20-র একের পর এক রাষ্ট্রনেতাকে অভ্যর্থনা জানানোর জন্য এই মুহূর্তে সমস্ত কাজ শেষ করে কিছুটা হালকা হয়ে আমার সঙ্গে সন্ধেবেলার কলকাতা চা এখন পোর্ট্রে হচ্ছে, সেই কলকাতা চা খেতে খেতে এই মুহূর্তে রয়েছেন যে গোটা G20-র কারিগর, আমার সাথে হর্ষবর্ধন শৃঙ্গলা, প্রাক্তন বিদেশ সচিব এবং G20 চিফ কোঅর্ডিনেটর এই মুহূর্তে রয়েছেন, দার্জিলিংয়ের ছেলে, দার্জিলিংয়ের ছেলে, কিন্তু দার্জিলিংয়ের চাকে রাখতে বলেননি। কীরকম অবস্থা, টেনশন হচ্ছে? নমস্কার মায়ুক, আবি আপ দেখ রে হাম G20 সামিট কে সাইট পে হ্যাঁ, और कल सुबह G20 मीटिंग शुरू होगी। तैयारियां बिल्कुल प्लेस में है और इसीलिए हम आज संतोष हैं, क्योंकि हमने ये प्लानिंग 1.5 साल आगे शुरू किया। और अगर आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जब जितने भी प्रेपरेशंस हैं सब अपनी जगह में है, या तो सुरक्षा की ओर से, या तो लॉजिस्टिकल लेवल पे, या तो यहाँ पे बिल्डिंग वगैरह जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर में हैं, इंटरनेशनल मीडिया के लिए स्टेट ऑफ द आर्ट मीडिया फैसिलिटीज, डेलीगेट्स के लिए जो लाउंज है वो बिल्कुल परफेक्ट बनाया गया है। तो इसका यही कारण है कि ये काम ना सिर्फ पहले से शुरू हुई, पर ये होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच रहा है इसमें, जिसमें से गाइडेंस प्रधानमंत्री की तरफ से आया, मंत्रियों की तरफ से आया, और एक कोऑर्डिनेशन कमेटी जो कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू PM चेयर कर रहे हैं, उसमें सभी सीनियर जो सदस्य हैं, जो यहाँ के सचिव हैं भारत सरकार के, उस वो प्रेजेंट थे। और होल ऑफ नेशन अप्रोच है कि G20 एक जन भागीदारी के मोड से ग्रासरूट लेवल पे लिया गया है। G20 को पॉपुलराइज करने के लिए त्योहारों, क्विज कंपटीशन, पेंटिंग कंपटीशन, ऐसे कंपटीशन यूनिवर्सिटी लेवल, स्कूल लेवल पे लेके সবই আমার নামে অনেকে, স্যার সরি টু ইন্টারাপ্ট, অনেকে এটাকে ক্রিটিসিজম করছে যে G20 আগে UPA গভর্নমেন্টের সময় বা আগে ইট ওয়াজ অফ কোয়াইট অ্যাফেয়ার, সমস্ত ধরনের জিনিসই ওয়াজ অ কোয়াইট অ্যাফেয়ার, দিস ইজ আ নিউ ট্রেন্ড, এটা একটা নতুন ট্রেন্ড যেখানে সব কিছুকে মিডিয়া হাইলাইট করতে হচ্ছে, সমস্ত কিছুকে খুব বেশি করে প্রজেক্ট করতে হচ্ছে, আপনারা কি শুধু মার্কেটিং করছেন? নো ওয়ার্ক, সো ইয়ে জাননা বড়া জরুরি হ্যায় কি ইয়ে হাম পেহলি বার G20 কে অধ্যক্ষ বনে হ্যায়, और हमारे लिए ये सबसे महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय इवेंट है हमारे इतिहास में। तो हम ये देखते हैं कि ये अवसर है हमारे लिए कि हमारे जो भारत के जो नैरेटिव है अंतर्राष्ट्रीय एजेंडा पे आना चाहिए, हमारे जो सांस्कृतिक विभिन्नता है, हमारी विरासत जो है वो भी हमें शोकेस करना चाहिए, और हमारे जो टूरिज़्म पोटेंशियल है वो भी डिस्प्ले करना चाहिए। और इस प्रयास पे हमने पैन इंडिया बेसिस पे G20 ऑर्गेनाइज़ किया। आपने देखा है कि पश्चिम बंगाल में ही इतने मीटिंग्स कलकत्ता में हुए हैं, हमने दार्जिलिंग और सिलीगुड़ी में भी G20 ले गए हैं। तो ये प्रयास से सभी हमारे नागरिक, या तो Tier 2, Tier 3 सिटीज़ में, वो भी स्टेक होल्डर्स बन गए हैं G20 प्रोसेस में, और उनको भी फ़ायदा महसूस हो रहा है कि 140 कोटी इंडियन अकाउंट स्टेक होल्डर G20, सभी हमारे नागरिक स्टेक होल्डर्स हो गए हमारे G20 प्रोसेस में, और जन भागीदारी के थ्रू कम से कम 1.5 करोड़ हमारे नागरिक को डायरेक्ट पार्टिसिपेशन G20 किसी न किसी G20 एक्टिविटीज़ में हुआ है। जैसे कलकत्ता में आपने देखा कि एक बड़ा साइड इवेंट हुआ था जो कि डिजिटल लिटरेसी के बारे में, और इसमें सैकड़ों हमारे स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट किए थे। तो ऐसे प्रयास लेके हम चाहते हैं कि ये G20 मॉडल
एक नेशनल मॉडल हो और हम एक डेमोक्रेसी हैं, लोकतंत्र हैं, तो इसमें हमें ले जाना G20 को डेमोक्रेटाइज करना भी ज़रूरी है, पीपल्स G20 जो कहा जाता है। और ये प्रधानमंत्री का भी विजन है कि G20 को हमारे सभी राज्य और यूनियन टेरिटरी में लिया जाए, G20 को कैसे ग्रास रूट लेवल पर दिया जाए। और आज अब अगर आप देखें, अब G20 समिट हो रही है, तो हर एक भारतीय नागरिक को ये गर्व की बात महसूस हो रहा है कि ये हमारी G20।